पानी की स्थिति बहुत ख़राब हो गई है। बाढ़ का प्रकोप बहुत ज़्यादा हो गया है। शाहजहाँपुर दिल्ली नेशनल हाईवे स्थिति इतनी ख़राब है कि लाखों लोग बेघर हो चुके हैं, घर से घर छोड़ना पड़ रहा है बाढ़ के लिए। और पानी बराबर बढ़ता जा रहा है। सारे रेस्टोरेंट होटलों के अंदर पानी जा चुका है, सारी दुकानों के अंदर पानी है।